ಹಾಯ್ ನಮಸ್ತೆ ವೆಲ್ಕಮ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಮೈ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನೆಲ್ ನಾವಿವತ್ತು ಬಿಗ್ ಫುಟ್ ಅಂತ ಪಾರ್ಕಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದೇವೆ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲಿಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸೂಪರ್ ಉಂಟಂತೆ ಪ್ರಾಚೀನ ಕಾಲದ್ದೆಲ್ಲ ಕಲಾಕೃತಿಗಳು ಹಾಗಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದ್ವಿ ಇಲ್ಲಿ ಫೀಸು ಇದೆ ಹೆಣ್ ಫೀಸು ಅದಕ್ಕೆ ಬಂದ್ವಿ ಒಬ್ರಿಗೆ ಒನ್ ಫಿಫ್ಟಿ ಅಂತೆ ಫೀಸು ನಾವಿಲ್ಲಿ ಬರುವಾಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಲೇಟ್ ಆಗಿತ್ತು ಹಾಗಾಗಿ ಅಷ್ಟೇನು ಜನ ಸೇರಲಿಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಮತ್ತೆ ಬೇಗ ಬೇಗ ನೋಡಿ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಹೇಳಿದರು ಹಾಗೆ ನಾವು ಕೊಟ್ಟರು ನಮಗೆ ಟಿಕೆಟ್ ಎಲ್ಲಾದ್ರೂ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ವಾಪಸ್ ಬರಬೇಕಿತ್ತು ಒಳಗೆ ಹೋದ್ವಿ ಇಲ್ಲಿ ಯಾವುದೋ ಋಷಿನ ಒಂದು ಸ್ಟೋರಿ ಉಂಟು ಅದನ್ನು ನಮಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಏನೀಶೆಲ್ಲೂ ಬೇಕಾ ಕೇಳ್ತಾರೆ ಮತ್ತೆ ಅದನ್ನು ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮಾಡಿದ್ದನ್ನು ಹಾಕ್ತಾರೆ ಅದು ಹೇಳ್ತಾ ಇರ್ತದೆ ನಾವು ಪಿಕ್ಚರ್ ನೋಡಿದ ಹಾಗೆ ತಾಂಗೆ ಆಪ್ಕೋ ಏಕ್ ಫಾಲ್ಕಿ ದಿಖೈ ದೇಗಿ ಕಿ ಜಮೀನ್ ಕಾರ್ ಕರ್ ಕೆ ಪರಿವહન ಕಾ ಸಾಧನ ಥಾ ಮಾಲಿ ಕರ್ ಮಾಲಿ ಕೆ ಫಾಲ್ಕಿ ಮೇ بیٹھ ದೇ ಔರ್ ಚಾತ್ ಸಮರ್ಥ ಶಕ್ತಿ ಮಾಲಿ ಕೋ ಭಾರ ಫಾಲ್ಕಿ ಕೋ ಅಪ್ನೆ ಕಂದೋ ಯಾಂ ಸಿರ್ಫ್ ಉಠಾಕರ್ ಚಲ್ ದೇತೇ ಥೇ ಆಪ್ಕಿ ಆಗ್ಲಿ ಜೋ ತಸ್ವಿರ್ ಹೈ ಬಡಿ ಚಿತ್ರದಲ್ಲಿ ಕಣಗ ದೇವಿ ಉಪದಂತ ಒನಿದೆ ಕಲ್ಯಾಣಿಂದ ಗೆತ್ತಿದಂತೆ ಚಿತ್ರದಲ್ಲಿ ಇದೆ ಆದನು ಅಲ್ಲಿ ಇದೆ ಅಂತ ನೋಡಿ ಬರುವ ಅಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತಾಗದಿದೆ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಸಲಲ್ಲಿ ಜನ ಇದಾರೆ ಅಲ್ಲಿಂದು ಹೇಳಿಕೊಡ್ತಾ ಇರ್ತಾರೆ ಹಾಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಹೊರಗಡೆ ಬಂದ್ವಿ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಮುಂಚಿನ ಕಾಲದ್ದು ಲ್ಯಾಂಪ್ ಉಂಟು ಸುಮಾರು ಲ್ಯಾಂಪ್ ಇದೆ ನೋಡಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾಚೀನ ಕಾಲದ್ದೇ ಮುಂಚಿನ ಕಾಲದ ಗುಡಿಸಲು ಅದೆಲ್ಲ ಉಂಟು ಇಲ್ಲಿ ಸೂಪರ್ ಆಗ್ತದೆ ಎಲ್ಲ ಒಮ್ಮೆ ನೋಡ್ಕೊಂಡು ಬರುವ वर्तमान काल में काम अकाउंटेंट का है कृपया तो आगे बढ़े यहाँ पर डीमो अपने प्रदेश में आपका स्वागत कर रहे हैं नमस्ते मैं दम्या यहाँ काम पंच

ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅಂತ ಹೀಗೆ ಹುಟ್ಟಿದ್ದು ಪಿಕ್ಚರ್ಸ್ ಹಾಕ್ತಾರೆ ಅಲ್ಲಿ ಮತ್ತೆ ಬೇರೆ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಜನ ಇದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಉಪ್ಪು ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ಅದು ಒಂದು ಪಿಕ್ಚರ್ ನೋಡಿ ಮೀನು ಬೀಳಿಕ್ಕೆ ಹೊರಟಿದ್ದಾರೆ ಬಲೆ ಬಲೆಯಲ್ಲ ಇಟ್ಕೊಂಡು

की आराधना करने के बाद भी मछुआरे समुद्र में प्रवेश करने का साहस करते थे कृपया कुछ सीरिया गांव के अंदरूनी का नज़ारा जो जहां किसान था था। और खेतों में काम करने वाले मजदूरों का शब्द आराम होता खेलता हो गुडू ಸಹ ಒಂದು ಹೆಣ್ಣಿನ ಆಕೃತಿ ಇದೆ ಅದ್ರಲ್ಲಿ ತಲೆಗೆ ನಮ್ಮ ತಲೆಯನ್ನಿಟ್ಟು ಫೋಟೋ ಎಲ್ಲ ತೆಗಿಬಹುದು ಹಾಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ಹಳ್ಳಿ ಮುಂಚಿನ ಹಳ್ಳಿ ಮನೆ जी तो दर्व हो उसके होटो पे गीत और दिल में उमंग भरी रहती थी जिसे वो गानों से अभिव्यक्त करता था उसके गानों को संगत देता उमट एक प्रकार का तबला जिसे मिट्टी के मटके के एक भाग को चमड़ी से ढककर बनाया जाता था उमट का इस्तेमाल हर धर्म और जाति के उत्सवों में होता है ऊपर आपकी पाइयो है के पर इस कवच का पशुओं पर शांत प्रभाव पड़ता था ये मटका जो आप देख रहे हैं ये मामूली नहीं है इसे कोतरी में पड़दो कहते हैं मिट्टी और गोबर का लेप लगाया हुआ ये मटका धर्मस का काम करता है इसमें कंजी डालकर खेतों में लेकर जाते थे ताकि कठिन परिश्रम करने वाला किसान पेट भर गरम गरम नाश्ता कर सके गौशाला के बाजू में घास का अंबार खास के अंबार के आमने सामने काजू सीने की पट्टी है घर के सदस्य काजू का अपने दो बार इकट्ठा करते और औरतें काजू को फल से ऐसी आदमी उन्हें अपने पैरों के नीचे कुचलकर रस मटकों में भरते किण्वित रस को एक बड़े मटकी में डालकर उबाला जाता है और उससे उठने वाली बाश को छोटे कर गर्मी के महीनों में पिया जाता है पूरा को एक बार फिर जब और किण्वित रस से मिलाकर उबालते हैं ना जो ज़ दूसरा है, है। का मक्काएं डालो इसके लिए यह का टेस्ट और के बीच में स्ट्रिंगर फोड़ते हैं और अंदर से परत निकालते हैं जैसे कि ये हरी साड़ी वाली महिला कर रही है कवच बचते हैं, उनसे तेल निचोड़ा जाता है इस तेल को लगाकर नावों को जल रोधक बनाया जाता था आपके आगे एक क्रॉस है इस प्रकार के चिन्ह आपको जहाँ कहीं भी दिखेंगे इनका उद्देश्य होता था या तो किसी इंसान की मृत्यु के स्थान पर स्मृति के तौर पर इंसान जगहों पर ताकि यात्रियों को इस बात से आश्वासन भगवान उनके साथ झील है आप उसमें बैठकर गोवा के स्थान होने का अनुभव ले सकते हैं चाहे तो तस्वीरें भी खींच सकते हैं लेकिन कृपया शीघ्रता से क्योंकि आपको कुछ ही नहीं मिलेगी हमें तो आगे बढ़ते ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಬೀಜ ಆಡೋದಂತೆ ಗೊಂಬೆ ಕೆರೆ ಅದ್ರಲ್ಲಿ ಹಾರೋ

ಇಲ್ಲಿ ಮಡಕೆ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ಮಡಕೆಲ್ಲ ಇಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಮಾಡುವೆಲ್ಲ ರೆಡಿ ಹಾ ಮೂರ್ತಿ ಗೊಂಬೆಚ್ಚಿ ಮೂರ್ತಿ ಪಟ ಕಂಡಿ ಆ ಮಲೆಪುರ ಹೂ ಬಾಬು ದಾಸ್ತಾ ಇತ್ತು वाकई में कलात्मक फर्नीचर तैयार करते थे जो आज भी लुभावना है बड़े के पेशे के उपकरण और उनके द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र यहाँ प्रदर्शित हैं। आपके पीछे है गोवा का तो, चरवाहा तो, मतलब के पहाड़ी नाम और ज्यादातर बकरियों की देखभाल करता उसके पास कुछ बाग उसकी जरूरत पड़े खास कर खेतों में बीज बोने के तरह

ಅಲ್ವಾ ಇಲ್ಲಿ ಮಿಟಾಯ ಇದೆ ಇಲ್ಲಿ ಹೊರಗೆ ಸುನ್ ಗಾಡಿ ಅದು ಇಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲೇ ಹೋಗ್ಲಿ ಕುಂಟರೆ ಮೇಲೆ ಪಾವು ಗೋ ಇಲ್ಲಿ ಪಾವು ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ಬನ್ ಪಾವು या बोर्ड एलिमेंट बोर्ड है और वो जो आउट ऑफ है ये बिजली की नोड है बाकी सब वो फर्स्ट में करते हैं आईयो आओ ना पावर तुम्हारे स्विच के पावर को मां बंद करके सब सुपरंतला उसके पीछे लाइक अंदर जा ता 진짜 뭔데

औरत का महिलाओं के बालों में कभी कभाल ही देखते हैं उसके तो बाजू में गोविंद का घर है जो गुनावट करता था इसकी सेवाएँ बहुत थी थी। तो ही आवश्यक थी क्योंकि उन दिनों प्लास्टिक की जो रक्षा में बहुत सारी काम का नज़दीक दाहिनी और कंगन वाला विभिन्न प्रकार के कंगन अलग अलग रंगों में दिखा रहा है क्या आप जानते हैं गोवा के दूसरे जमाने में एक औरत की जिंदगी के अलग अलग पहलू उसके हाथों की चुड़ियों ऐसी पता चलते थे सफेद और काले रंग की चुड़ियाँ

कहा जाता है की संगीत के रगो में दौड़ता है जैसे कि आप देख सकते हैं बाएं सिरे पे या के गाय अपने घर में प्रतिभाशाली बच्चों को विशेष क्लासेस दे रहे हैं उस समय सर्वाधिक अभिमान ने बाजा वॉयलिन वायलिन इतना लोकप्रिय हो गया कि भारतीय शास्त्रीय संगीत में उसे अंगीकृत किया गया मिस्त्री के घर के ठीक ऊपर ने घड़ी को सही कीजिए मिस्त्री के घर के बाजू में बाजे या तम्बाकू घर है तम्बाकू का व्यापार प्रमुख उद्योग था इसलिए तम्बाकू घर हुआ करते थे इन तम्बाकू घरों से ही गोवा में सेवाएं शुरू हुई इस बड़ी दीवार को कहते हैं